Hello, I'm Joanna, and welcome to the show world of Bollywood. Here we fill you in the inside happenings of B-Town. Who sandwiched limb, who dissed whom? Hookups, breakups, link-ups, everything presented to you in this half hour. But before we start, let's check out what's making headlines today. Kangana, Ranaut and Imran Khan starrer Katti Batti ka hua trailer launch. Trailer launch par Kangana ne candidly kiya Deepika Padukone par comment. Dikhayenge is event ke sare interesting highlights, news now mein. Dil Dhadakne Do dekhne aayi Shraddha Kapoor, aakhir kyun aayi in focus. Dikhayenge starry IIFA awards 2015 ki ek khaas झलक दिखाएंगे डीआईडी सुपरमॉम्स के ग्रैंड फिनाले से कुछ बेहद मजेदार परफॉर्मेंसेस और विवेक ओबेरॉय ने दिया योगा को लेकर ज्ञान साथ ही मस्ती पार्ट 3 से जुड़ी इन्फॉर्मेशन भी शेयर की There are newspaper reports saying that Kangana is having a cold war with Deepika Padukone, but next day only you are having a party with each other. So what is it all about? The chemistry between both of you, or what chemistry. Is the bonding? Bonding, I mean. It's Katti Batti. Kabhi Deepika Padukone par comment. It's Katti Batti. तो कभी बॉलीवुड की क्वीन होने पर रिएक्शन Who do you think is the real queen of Bollywood? Is Bollywood a country? That's a very lame question. Well, Kangana Ranaut की हाजिर जवाबी और उनकी ग्लैमरस प्रेजेंस ने बना दिया इमरान खान और कंगना स्टारर कट्टी बट्टी के ट्रेलर लॉन्च को क्वाइट एंटरटेनिंग You look like a Barbie doll in fact, like, you know. Thank you. What was the particular reason to wear this dress particularly this moment? Because it's a Sunday, you all coming, you know, and I wanted to make it worth it for you all. I mean, I could have chosen to wear jeans and t-shirt, you know, and it had to be transported in a different car. Then there was a vanity van outside. Then I wore that. My stylist is on, you know, she's at the job right now and fixing everything just for you all, just so that you get good pictures. Thank you. डायरेक्टर निखिल अडवानी और प्रोड्यूसर सिद्धार्थ रॉय कपूर के साथ कंगना और इमरान ने कट्टी बट्टी से जुड़ी ढेरों इंटरेस्टिंग डिटेल्स शेयर की ट्रेलर के एक सीन में आप कहीं ना कहीं ऐश्वर्या की तरह लग रही थी वो देवदास वाला लुक है जो आपने वो अटायर वो साड़ी और वो सब जो मेकअप किया है तो वो आपका खुद का आइडिया था या निखिल का था नहीं मैं ऐसा नहीं होता कि एक्टर्स जाएं सेट पर बोलें अच्छा आज मुझे देवदास के कपड़े पहनने हैं फिल्में थोड़े डिफरेंट तरीके से बनती हैं ये पहले ही डिसाइड हो जाता है कुछ एक्टर्स ऐसे करते हैं लेकिन निखिल सर तो मुझे आपने वो तमा तमा वाला कॉस्ट्यूम क्यों नहीं दिया फिर देयर आर लॉट ऑफ र्यूमर्स अबाउट द फिल्म एज इन इट्स अबाउट प्रेगनेंसी इट्स नॉट और आई प्ले डबल रोल आई डोंट प्ले डबल रोल इन द फिल्म और आई एम प्लेइंग अ पंजाबी गर्ल नो आई एम एनआरआई इन द फिल्म एंड I get bald. No, there's no such thing happening. So my God, all the questions you just thrown out of the window. So now there's nothing to prove. No, there is still so much to talk about. Yeah. You know? So these are just the rumors, but we can talk about the film. Movie के जो 7 minute है, starting के उसमें आप cinematographer बन गई थी. तो क्या ये सच है और क्यों? जो आपने जैसे जिस सीक्वेंस से फिल्म अभी जो ट्रेलर ओपन होता है दिस दैट इज़ द सेम सीन दैट वी वर टॉकिंग अबाउट एंड इट इज़ 7 मिनट अनकट सीक्वेंस जहाँ पे एक लड़की जो है एक लड़के को शूट कर रही होती है उसका एमएमएस बना रही होती है तो दैट वाज़ द रिक्वायरमेंट ऑफ द स्क्रिप्ट एंड निखिल सर वाज़ वेरी थ्रिल्ड बिकॉज़ ही लव्स गिविंग मी दीज चैलेंजेस एंड ही वाज़ वेरी हैप्पी कि आज कंगना को शूट करना है और मुझे उनको शगुन में क्या पता नहीं शगुन बोलते हैं कि क्या बोलते हैं बट आई हैड टू गिव हिम सम मनी बिकॉज ही केम टू मी लाइक यू कांट टेक चार्ज ऑफ द कैमरा सो यू हैव टू गिव मी द मनी इफ यू हैव टू टेक माय परमिशन एंड यू हैव टू गिव मी द मनी सो आई सेड ओके फाइन सो आई गिव हिम 1 रुपी डू यू बिलीव इन टाइम पास लव वेल द थिंग इज दैट एवरी टाइम अ रिलेशन डजंट स्टार्ट ऑन दिस नोट दैट you know you have clarity about things maybe time passes for my age or stage is too a lighter word but I would like to date in some
term, maybe it could be called time pass also. I'm very open to time pass romance. लेकिन असली मजा तो तब आया जब किसी ने कंगना से पूछा ये सवाल. There are newspaper reports saying that कंगना is having a cold war with Deepika Padukone, but next day only you are having a party with each other. So what is it all about? The chemistry between both of you, or what chemistry? The bonding? The bonding, I mean. It's Katti Batti. Yes, you heard it right. Kangana Ranaut ने आखिरकार दीपिका पादुकोण को लेकर अपना सच सबके सामने जाहिर कर ही दिया. It's Katti Batti. खैर, बात आगे बढ़ी तो जा अटकी इमरान खान पर, जो कई फ्लॉप्स देने के बाद कट्टी बट्टी से बॉक्स ऑफिस पर अच्छी वापसी की उम्मीद कर रहे हैं. जहाँ पे कंगना होती है वहाँ हीरो की जरूरत नहीं होती, तो आपको अपने लिए फिल्म में मतलब कहाँ तक सेफ लगता है? हीरो हमारी लड़ाई करवा दीजिए आप आज ही. कहाँ तक सेफ लगता है मतलब आपके लिए कितना स्कोप है? उतना ही स्कोप है. Are you regretting for the losses that has happened in the past from the time you've entered the industry? No, absolutely not. I'm very glad that I got this break here. Sach kahun to pichle 1.5 saal se I needed time to spend with my family. My wife was pregnant, my daughter was born. And these are things that happen once or twice in your life if you're lucky. And there's nothing that would make me give that up. So at no cost. I'm happy that I was there. That being said, I'm also very happy to be back at work because I love to make movies. ये फिल्म आपके लिए कितनी important है, क्योंकि इससे पहले आपकी फिल्में जो हैं box office पर इतना कमाल नहीं कर चुकी हैं, तो कितनी expectations हैं इस फिल्म से? मैं अपनी फिल्म से कभी expectation रखता ही नहीं हूँ, because there is no way to know what will happen. उम्मीदें बहुत हैं क्योंकि ये फिल्म मेरे लिए बहुत बहुत खास है. जैसे कि मैंने कहा, I have had one of the best working experiences of my entire career while working on this film. So the film means a lot to me emotionally. अब आप लोगों को पसंद आए ना आए, ये हमारे हाथ में नहीं है. I don't know what will happen. But whatever happens, I can say that this is a film which means a lot to me, and I'll always hold my head up very, very high and say with great pride that this is my film. All in all, मस्ती मजाक और कुछ दमदार कमेंट्स के बीच हुआ कंगना और इमरान की कट्टी बट्टी का ट्रेलर लॉन्च, जो सितंबर 18 को रिलीज होने जा रही है. Here's wishing them good luck for this one. Who do you think is the real queen of Bollywood? Is Bollywood a country? That's a very lame question. Hi guys. Oh my god. Hi guys. You want a photo? Come, we'll take it. Come. Fans ke saath kuch selfies. अपनी फिल्म का थोड़ा सा प्रमोशन. Are you guys gonna watch ABCD2? Are you going to watch ABCD2? और कुछ और फिल्म्स का भी प्रमोशन. I love DDD. Careful, I'm रोड पे चल रहा है. बहुत सुपर फिल्म है. फाइनली मुझे टाइम मिला देखने का. एंड सुपर फिल्म. वेल, हमने श्रद्धा कपूर को रिसेंटली स्पॉट किया मुंबई के एक मल्टीप्लेक्स के बाहर, जहाँ वो दिल धड़कने दो को देखने आई थी. I really loved अनिल कपूर वो सुपर. और यहाँ श्रद्धा को देखते ही पहुँच गए ढेरों किडी फैंस. जी हाँ, these kids were super excited to meet their favorite star. श्रद्धा ने भी इन फैंस को बिल्कुल डिसअपॉइंट नहीं किया. She too had a fun time during this picture session. You want a photo? Come, we take it. Come. सिर्फ इतना ही नहीं, इतने सारे फैंस को एक साथ देखकर श्रद्धा ने शुरू कर दिया अपनी सून टू रिलीज फिल्म ABCD2 का एक प्रमोशनल सेशन. Are you guys gonna watch ABCD2? जी हाँ, फैंस को देखकर मौके का फायदा उठा लिया श्रद्धा ने. वेल, तो ये रही श्रद्धा कपूर आउट ऑन अ संडे इवनिंग कैचिंग अ स्क्रीनिंग ऑफ दिल धड़कने दो. Now, let's take a look at a few highlights from the recently held IIFA Awards.
तो चलिए देखते हैं कुछ फन फिल्ड मोमेंट्स फ्रॉम द अवार्ड सेरेमनी. कैन वी हैव सम म्यूजिक? Deepika, I'm really glad you came up because it has your name. We love you, Deepika. We love you, Deepika. We love you, Deepika. I love you too, Arjun. Thanks. आ रहा है डीआईडी सुपर मॉम्स के ग्रैंड फिनाले का, जहां मौजूद थी करिश्मा कपूर, श्रद्धा कपूर, वरुण धवन और सुशांत सिंह राजपूत भी. तो चलिए आपको दिखाते हैं इस एंटरटेनिंग फिनाले एपिसोड के सारे मजेदार हाइलाइट. Happy birthday!
सुर्ख वाला सोज वाला फैज वाला लो होता है जो लव से ज्यादा वैसे वाला लो इश्क वाला लव हुआ जो दर्द भी तो हमको आज कुछ ज्यादा हुआ इश्क वाला लव ये क्या हुआ है क्या खबर यही पता है ज्यादा हुआ इश्क वाला लव सुर्ख वाला सोज वाला फैज वाला लो होता है जो लव से ज्यादा वैसे वाला लो इश्क वाला लव हुआ जो दर्द भी तो हमको आज कुछ ज्यादा हुआ इश्क वाला लव ये क्या हुआ है क्या खबर यही पता है ज्यादा हुआ इश्क वाला लव अगर मुझको भी हुआ है तो मुझको ज्यादा हुआ अंगना में बाबा द्वारे पे माँ अरे अंगना में बाबा द्वारे पे माँ कैसे आए गोरी हम तोहरे घर माँ चिल्लाऊंगा कुर्ता फाड़ के है इंटरनेशनल योगा डे और इस डे को कमेमोरेट करने के लिए विवेक ओबरॉय बने एक योगा एक्सपर्ट ऑफ सॉर्ट्स और देने लगे नॉन स्टॉप योगा ज्ञान एक्शन फिल्म्स करते करते स्टंट्स करते करते बॉडी बहुत सारी इंजरीज हो गई और इंजरीज से जिम जाया करते थे तो इंजरी और बढ़ जाती थी और दर्द शुरू हो जाता था बॉडी बिल्कुल कड़क हो गई थी स्टिफ हो गई थी तब मुझे काफ़ी लोगों ने एडवाइस किया कि योगा अगर आप शुरू करें तो योग से आपकी बॉडी में एक फ्लेक्सिबिलिटी शुरू हो जाएगी एक सपलनेस एक रिलैक्स्ड बॉडी बन जाएगी सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आपको टोनिंग और वर्कआउट भी मिलता है साथ में आपको स्ट्रेचिंग भी मिलती है फ्लेक्सिबिलिटी भी बढ़ जाती है बहुत सुंदर अनुभव है योगा डोंट लुक एट इट जस्ट एज एन एक्सरसाइज मेंटल रिलैक्सेशन डी स्ट्रेसिंग सब कुछ उसमें आ जाता है मुझे पता ही नहीं था कि यहाँ दर्द हो रही है या ये पेन है यहाँ प्रॉब्लम है बॉडी में योगा करते करते बॉडी आपको बताने लग जाती है कम्युनिकेट करने लग जाती है विवेक ने तो यहाँ ये भी बताया कि उनके बेटे विवान भी योगा प्रैक्टिस करते हैं मेरा बेटा बेटा तो अभी 2 साल का हो गया जब वो 1 साल का था यकीन नहीं मानोगे आप आ जाता था बिल्कुल और जैसे ही मैं योगा शुरू करता था मेरे बिल्कुल बगल में शुरू कर जाता था योगा करना
और उसे इतना मज़ा आता है, वो एक्चुअली इतनी अच्छी तरह से करता है योगा कि कभी कभी मुझे लगता है कि इसकी बॉडी रबर की बनी है जिस तरह से वो करता है। और एक एक आसन का नाम भी अब सीख गया है और किस तरह से करता है। और अगर मैं थोड़ा सा ढीला पड़ गया तो मुझे डांट भी देता है, बोलता है नहीं नहीं डाडा ठीक से करो, आप ठीक से करो। नौकासन उसका बड़ा फेवरेट है, बिल्कुल ऐसे ऐसे चला जाता है बिल्कुल ऊपर, बड़ा मजा आता है देखकर। And taking a break from yoga, Vivek ने बताया a little on his upcoming film Great Grand Masti, जो है मस्ती की third part। ये बस Great Grand Masti की शूटिंग चल रही है और गाना शूट कर रहे हैं हम लोग सब, तो योगा दिवस हम मुंबई से फिल्म सिटी से मनाएंगे। I think Great Grand Masti में एक कॉन्शियस एफर्ट की है इंद्र कुमार जी ने कि जो ओरिजिनल मस्ती बनी थी जिसमें मस्ती ज़्यादा थी और बाकी सब चीज़ें थोड़ी कम थी, आई थिंक कहीं ना कहीं ग्रेट ग्रैंड मस्ती उस छवि में उस इमेज में वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और मुझे भी बहुत मज़ा आ रहा है करने के लिए क्योंकि कहीं ना कहीं उसका ह्यूमर जो है थोड़ा सा है नॉटी, क्योंकि वो तो फिल्म का फ्लेवर है, लेकिन मस्ती ज़्यादा है और क्लीनर फिल्म बन रही है, बहुत मजेदार फिल्म बन रही है। वेल तो कुछ यूं विवेक ओबेरॉय नजर आए टेकिंग टाइम आउट टू स्प्रेड द मैसेज ऑफ योगा। You stay tuned with us as we ensure to keep you updated on all the latest buzz from Tinseltown exclusively on Zing.